हेलो दोस्तों, मैं वसंत नितनकर आपका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे। दोस्तों, मेरे पास एक आसूस का लैपटॉप आया है और ये इसको मैंने पहले ही ओपन किया है और ओपन करते हुए वीडियो मैं आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा आपका समय भी कीमती है, तो मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा इसका डीसी जैक कैसे रिप्लेस करना है ये मैं आपको साझा करता हूँ। तो आइए देखते हैं दोस्तों। हम्म। ओके। तो ये है दोस्तों डीसी जैक। हम इसे रिप्लेस करेंगे। आ, ब्रश या ब्रश, इसको थोड़ा ब्रश से साफ करते हैं। अभी एक ये नया डीसी जैक हमने मंगाया है। ये रिप्लेस और ये पुराने वाला था, इसको हमने अभी निकाला है। अब ये नया डीसी जैक हम अभी इसमें इंस्टॉल करेंगे। आ, ओके। ये आसूस का बोर्ड है। काफ़ी इसमें बहुत ज़्यादा संभाल के काम करना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी डेलिकेट बोर्ड होता है। तो देखते हैं। और दोस्तों, मैं मेरा ये अपना जनरल चैनल है। मैं इसमें कई तरह तरह के वीडियो निकालता हूँ। हर चीज़ के ऊपर मैं वीडियो निकालता हूँ और मैं पहले से वैसे तो लैपटॉप टेक्नीशियन हूँ। और दो इसका मैं स्पेशल वीडियो नहीं, मतलब चैनल नहीं बना सकता क्योंकि मैं यही सोचता हूँ कि एक ही चैनल पे सभी वीडियो मेरे आ जाए। और मैं हर हर तरह की वीडियो निकालता हूँ। जनरल चैनल जो भी है, आध्यात्मिक के आधार पर, साइंस के आधार पर, टेक्नोलॉजी के आधार पर, और ये अपने रिपेयरिंग की जो लैपटॉप थी ये भी मैं निकालता हूँ। तो चलो देखते हैं, अभी इसको इंस्टॉल करते हैं बस। अभी इसे थोड़ा इसे गर्म करना पड़ेगा। ये हमने अभी डीसी जैक रिप्लेस किया है। अभी थोड़ा अभी सोल्डरिंग आयरन से हम इसे को थोड़ा इंस्टॉल करेंगे। चलिए। अभी
ये मेरा इसको अभी थोड़ा कसना पड़ेगा। इस पे बार बार कार्बन आता है, इसलिए इसे थोड़ा साफ करना पड़ता है। अभी इसको हम सोल्डरिंग आयरन से इसको करेंगे। ओके, ओके। इसमें थोड़ी पेस्ट ज़्यादा होने से थोड़ी देरी हो रही है। तो दोस्तों, इसको हमने सोल्डर किया है। अभी इस पे हम सप्लाई चेक करेंगे। हाँ दोस्तों, तो अभी मैंने इसमें डीसी जैक रिप्लेस किया है, जो मदरबोर्ड से जो जिसमें शॉर्टिंग था। तो अभी
अभी देखते हैं क्या होता है। इसको अभी हम चालू करके देखते हैं कि हमारा कयास सही है या गलत था। वैसे भी देसी जैक तो इसका शॉर्ट ही था, लेकिन हो सकता है कि आगे कोई या मॉस्फेट हो या कोई भी प्रॉब्लम हो, तो हो सकता है कि ना चालू है, लेकिन फिर भी देखते हैं। और ट्राई कर रहे हैं। इसमें लाइट तो आ गया, देखिए चालू तो हो गए। हाँ, और हमारे पास रिफर्बिश लैपटॉप भी मिलते हैं, और और हर तरह के हम लैपटॉप इधर रिपेयर करते हैं। पूरा यहाँ पर चीप लेवल का काम होता है। तो अगर आप हमें नीचे दिए हुए है मोबाइल नंबर पे कांटेक्ट कीजिएगा, तो बड़े शिद्दत के साथ और कम खर्चों में हो सके तो हम ज़्यादा कम खर्चे में ही हम करने की कोशिश करते हैं। ज़्यादा हम किसी से भी हम ज़्यादा पैसा नहीं लेते। तो दोस्तों, इसी के साथ हम विदा लेते हैं। और ये लैपटॉप अब देखिए अभी स्थिर आ गया है, दिख रहा है, अभी स्थिर आ गया है थोड़ा। तो ठीक है, पूरी तरह तो हम इसका फिटिंग करते समय नहीं बता सकते, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी। ओके, नमस्कार। नमस्कार।